साथियों, आज मैं और मेरी दीदी ने सोचा क्यों ना घर में पड़ी पुरानी कुर्सी से सोफा बनाया जाए, क्योंकि आज हमारे यहाँ हमारे जीजा जी आने वाले हैं और हमारे जीजा जी विदेश में रहते हैं, इसलिए उन्हें हर एक चीज में लग्जरी और फैंसी चाहिए। जब पिछली बार जीजा जी हमारे घर आए थे तो हमने उन्हें टूटी हुई कुर्सी दी थी, तो जीजा जी ने बैठने से मना कर दिया था और हमारी बेइज्जती करने लगे और कहने लगे कि तुम इतने करीब हो कि तुम्हारे घर एक सोफा भी नहीं है। इस बार जीजा जी ने पहले से ही फोन करके बोला कि मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ, इस बार तो तुम्हारे घर सोफा होगा ही, मगर उन्हें क्या पता कि अभी भी हमारे घर टूटी हुई कुर्सी है। इसीलिए साथियों, हम दोनों मिलकर आज साफा बना रहे हैं ताकि इस बार जीजा जी हमारी बेइज्जती न कर पाए। मुझे देखकर इग्नोर मत करना, मैं तेरे माँ बाप की उम्र 10 साल बढ़ा दूंगी। बस तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी जरूर लिख। आखिरकार सोफा बना दिया।